स्टाइल में। इसके लिए एक कढ़ाई लेते हैं जिसमें मैंने 2 to 3 टेबल स्पून तेल रखा है और इसको हल्के लो फ्लेम में गरम कर रहे हैं। जैसे तेल गरम हो जाता है उसके बाद जो है हम चिकन वगैरह डालेंगे। उसके लिए सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट है, ये आधा किलो चिकन लिया है। इसको हमने 4 से 5 घंटे मैरिनेट करके रखा नमक और काली मिर्च के साथ। और इसके साथ जो जाने वाले इंग्रेडिएंट्स हैं, जो मसाले हैं, वो ज़ीरा है, ये 1 टेबल स्पून ज़ीरा है, चाट मसाला 1 टेबल स्पून, काली मिर्च 1 टेबल स्पून, हल्दी है हाफ़ टेबल स्पून, मिर्च है 1 टीस्पून, और ये ज़ीरा मसाला है 1 टीस्पून। और जो मैंने ये बताया ना, ये सारे टीस्पून है, सॉरी टेबल स्पून बोल दिया था मैंने। और ये लाल मिर्च है, खड़े लाल मिर्च है, दही है 1 कटोरी दही है, अप्रॉक्सीमेटली 100 से 100 ग्राम के आसपास। और ये लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये टमाटर पेस्ट है जिसका हमने प्यूरी बनाया है 4 से 5 टमाटर का। और ये गार्निश के लिए हमने हरी मिर्च और ये कैप्सिकम है, येलो एंड रेड कैप्सिकम काट के रखे हुए हैं, दोनों हाफ हाफ कैप्सिकम है। अभी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तेल गरम हो चुका है, इसमें ऐसा चम्मच डाल के देख लेते हैं। अगर ज़रा सा इसमें अगर तेल गरम हो गया तो पता चल जाता है। अभी ये तेल पूरी तरह से गरम हो गया है यहाँ पे, ठीक है। इसमें हम डाल रहे हैं पहले ज़ीरा, ये ज़ीरा पूरी तरह से इसमें चला गया है। और ये लाल मिर्च डाल दिए हैं। अब इसको थोड़ा चलाएंगे। जैसे ये थोड़ा सा हल्का ब्राउन होता है उसके बाद फिर हम चिकन डालेंगे इसमें। देखिए ये हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है। अभी इसमें हम चिकन डालने वाले हैं। ये चिकन है मैरिनेट किया हुआ, जिसमें सिर्फ हमने नमक और काली मिर्च डाला था। इसको हम डाल रहे हैं। देखिए इसको चिकन को हम चला रहे हैं जब तक इसका जो है लाल कलर चेंज नहीं हो जाता है। जब तक लाल कलर चेंज नहीं हो जाता है इसको हम हल्का हल्का चलाते रहेंगे। जो चिकन की जो पिंकिश कलर है ये वाइट में कन्वर्ट हो जाएगी। अभी और इसके साथ ही हमें अदरक लहसुन का जो हमने पेस्ट बनाया हुआ है इसको भी अभी हम डाल देंगे साथ साथ में, ताकि दोनों एक साथ भून जाए, ठीक है। फ्लेम को फुल रखेंगे। अभी देखिए कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है, वाइट की तरफ आ रहा है। इसको सॉटे कर लेंगे और दूसरे साइड पलटते चले जाएंगे। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से वाइट हो रहा है, और जो पिंक साइड है उसको हम दूसरे साइड ऐसा पलट देंगे। अभी ये चिकन वाइट होने लगा है और 2 से 3 मिनट इसको रखेंगे, ये पूरी तरह से वाइट हो जाएगा। जी अभी हमारा ये जो है 5 मिनट हो गया है, और ये देखिए अभी जो है ऑयल सेपरेट हो गया है अदरक से, और ये पूरी तरह से भुना चुका है। अभी मैंने इसको लो फ्लेम किया है, और इसके बाद अभी दही डालेंगे। ये दही को हमने एक्चुअली जो लिया था उसको अच्छे से फेंट लिया है, और इसको फेंटने के बाद इसमें जो है हम डालेंगे और इसको फिर अच्छी तरह से भूनेंगे। जब तक इसमें जो है झाग नहीं बनता है, इसको अच्छे से दही को इसमें मेल्ट नहीं होता है, उस समय तक इसको चलाते रहेंगे धीरे धीरे। ठीक है, ध्यान रखना है कि दही जो है आप अच्छी तरह से फेंट लें, नहीं तो क्या है वो दही की जो गांठें हैं वो रह जाती हैं, और उसकी वजह से टेस्ट में आपको डिफरेंसेस आएगा। इसको पूरी तरह से हम मिला लेंगे,
और आँच को फिर से वापस फ्लेम को हाई कर देंगे और फिर इसको धीरे धीरे भूनेंगे। ध्यान रखना है कि दही पूरी तरह से चिकन में मिक्स हो जाए। और इस दौरान जब भी आप बनाते रहेंगे इसको ढकना नहीं है, क्योंकि ढकने से फिर क्या है कि पानी और इसमें आ जाएगा और इसको एक्चुअली हमको थोड़ा सुखाना है, क्योंकि अभी पहले जो मैंने दिया था अदरक लहसुन का पेस्ट, फिर अभी दही दिया है, इसके बाद फिर टमाटो प्यूरी देंगे तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी हो जाती है, इसको सुखाना ज़रूरी है। ठीक है, अभी देखिए इसमें झाग बनने लगा है और जैसे ही ये झाग पूरी तरह से बनता है यानी कि दही सूख गई है, फिर इसमें मसाले डालेंगे हम। अभी जो है देखिए अभी पूरी तरह से झाग बनने लगा है और दही काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है इसमें। और देखिए दही काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे जो आपको बताए थे, चाट मसाला, ज़ीरा, नमक, लाल मिर्च और हल्दी। ठीक है, इसको हम डाल दे रहे हैं। नमक पहले से था इसीलिए हम थोड़ा नमक लिए हैं, इसमें ज़्यादा नमक नहीं लिए हैं। और फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा फिर इसमें हम टमाटर प्यूरी डालेंगे, जो कि ये हमने सेपरेट करके यहाँ पे रखा हुआ है। ठीक है, तो अब इसको धीरे धीरे मसाले को मिक्स होने देंगे। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, एकदम कमाल का लग रहा है, नहीं? खतरनाक खुशबू आ रही है। अब समय आ गया है कि इसमें टमाटो प्यूरी डाला जाए। ये टमाटो प्यूरी लिया है हमने और इसको हम डाल रहे हैं इसमें। धीरे धीरे पूरे चिकन में मिक्स करना है और वापस फ्लेम को हम फुल कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अभी इसको 5 to 10 मिनट्स अच्छे से मिक्स करके हल्के हल्के पकाते रहेंगे। फ्लेम भी सिमिलरली कभी लो कभी हाई करना है, जैसा ज़रूरत पड़े। ठीक है, ये देखिए ये अच्छे से पक रहा है और इसी में हमें चिकन को गलाना है। अब इसे हम थोड़े लो फ्लेम करके मीडियम या लो फ्लेम में ढक देंगे और 5 to 10 मिनट्स के बाद फिर चेक करेंगे। ठीक है, ये हमने ढक दिया है लीड से और फ्लेम को लो कर दे रहे हैं। देखिए अभी 4 से 5 मिनट हो गया है। एक बार हम इसे खोल के चेक करेंगे किस कंडीशन में है। वाओ, क्या खूबसूरत कलर आया है और इतना ख़तरनाक खुशबू आ रहा है कि क्या बताएं। दिल कर रहा है कि अभी खा लें, लेकिन अभी ये पूरी तरह से पका नहीं है, तो इसलिए इसको थोड़ा चला लेंगे एक बार, ताकि नीचे ये बैठे ना, क्योंकि क्या होता है काफ़ी समय तक छोड़ने से वो नीचे थोड़े बैठ जाते हैं। ऐसे ये तो नॉन स्टिक कढ़ाई है, आप स्टील की कढ़ाई या एल्युमिनियम की कढ़ाई में बना सकते हैं। सबसे अच्छा टेस्ट इसका जो है वो सिरेमिक या फिर मिट्टी के जो कढ़ाई होती है उसमें बहुत ही शानदार बनता है ये। ठीक है, अभी इसको वापस एक बार चला करके ढक देंगे कुछ समय के लिए और फ्लेम को लो कर देंगे, मीडियम कर देंगे। और यहाँ पे मैंने गार्निश के लिए ये कैप्सिकम और मिर्ची रखी हुई है और ये बटर डालेंगे उसके बाद। ठीक है, देखिए अभी ये मैं चेक करने जा रहा हूँ ये गला है कि नहीं। एक बार, वाह क्या खुशबू आ रही है ख़तरनाक किस्म की। अभी देख रहे हैं ये गल चुका है ऑलमोस्ट। ठीक है, अब इसको गार्निश करेंगे। इसको फ्लेम को हाई करके अब इसको भूनेंगे और साथ में इसको धीरे धीरे गार्निश भी करेंगे। कैमरा फोकस होने में थोड़ा टाइम लग गया। अब देखिए इसके जो एक्चुअल कलर है, इतने खूबसूरत कलर है। इसमें अगर आप चाहें कश्मीरी मिर्ची अगर ज़्यादा डालें तो और भी लाल हो सकता है।
लेकिन ये नेचुरल कलर है चिकन कढ़ाई का, इससे ज़्यादा लाल जो है वो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। अब इसमें जो है हम थोड़ा बटर डालेंगे। ये बटर रखा हुआ है यहाँ पे, ये हमने संजीव कपूर का बटर लिया है। आप कोई भी बटर अपने हिसाब से ले सकते हैं। मुझे इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत पसंद आता है। ठीक है, ये हम दही बड़ा बना रहे हैं यहाँ पे। जैसे इधर चिकन बन रहा है, चिकन कढ़ाई, साथ ही साथ दही बड़ा बना रहे हैं। अगर आपको इनका रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम नेक्स्ट व्लॉग में ये दही बड़ा रेसिपी भी आपको सिखाएंगे। ये हमारे पुराने जो लोग हैं घर पे, लाइक नानी दादी, ये लोग बनाया करती थी, उनसे ही सीखा गया है और ये जनरेशन टू जनरेशन पास हो रहा है। ये हमारे स्टाइल का दही बड़ा है। आई डोंट नो आप कैसा बनाते हैं, लेकिन ये बहुत ही मज़े का बनता है। आप जब खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही। अब देखिए 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम देख रहे हैं चिकन भुना गया है। वाह, मसाले पूरे सूख गए हैं, भून चुके हैं अच्छी तरह से। जो भी हमने टोमेटो और ये, अभी फ्लेम को मीडियम या हाई कर लेंगे। हाई करने के बाद इसको अच्छे से चलाएंगे और इसको फिर गार्निश करेंगे अभी हम। ठीक है, देखिए कितना अच्छे से मसाले जो हैं भून चुके हैं, चिकन भी गल गया है परफेक्टली। 5 मिनट के बाद हमने ये अभी ढक्कन खोला है। अब इसमें जो है हम गार्निश करके इसको डेकोरेट करेंगे। ये येलो कैप्सिकम पहले डाला हमने, फिर ये रेड कैप्सिकम जो है और ये ग्रीन चिली, इसको मिक्स करेंगे। और जैसे ये पूरी तरह से मिक्स हो जाता है, वी विल ऐड बटर ऑल्सो। ये कितना ख़तरनाक खुशबू आ रहा है इसमें से, दिल कर रहा है कि अभी फटाफट इसको खा लें। कैप्सिकम जो हमने डाले हैं इसको गलाना नहीं है, इसको बस हल्का सॉटे करना है, मिक्स कर लेना है। और इसके जो ब्यूटी है उसको, ये कलर नहीं जाना चाहिए, मतलब जैसा रेड और येलो अगर पका लेंगे तो ये कलर चेंज हो जाता है। और इसमें जो है अभी हम बटर ऐड करेंगे। बटर ये 1 टेबल स्पून गया, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। 1 मोर टेबल स्पून ले रहे हैं हम। और उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बटर पिघल जाएगा और फिर आपको अगर चाहिए तो आप और बटर डाल सकते हैं। मैं 1 टेबल स्पून और डालूंगा कुछ समय बाद। थोड़ी देर के लिए ढक के रख देते ताकि वो बटर पिघल जाए, सिर्फ 2 मिनट के लिए, ताकि कैप्सिकम ना गले। अब देखिए ऑलमोस्ट 1 से 2 डेढ़ मिनट हो चुका है, बटर हमारा पिघल गया है। अभी मुझे इसमें और 2 टेबल स्पून बटर डाल देता हूँ। जो ये हमने इधर निकाल के रखा है, ये बटर को अभी इसमें डाल देते हैं और इसको फिर मिक्स कर लेंगे। चिकन पूरी तरह से गल गया है, मसाले भी भून चुके हैं, बड़ी शानदार खुशबू आ रही है। अब इसको हम ढक के रख देंगे 1 से 1.5 मिनट के लिए और ये हमारा चिकन कढ़ाई तैयार हो चुका है। ये देखिए इसमें हमने इसको पूरी तरह से डाल दिया है। अब ये जो भी मसाले हैं ये हम इसमें निकाल दे रहे हैं। अभी ये हमारा चिकन कढ़ाई तैयार हो गया। कितना खूबसूरत शानदार कलर का आया है चिकन कढ़ाई।